यहाँ पे एक बोर्ड है जो अक्सर लोगों के ध्यान में नहीं आता है, क्योंकि यहाँ पूरे का पूरा बियाबान रेगिस्तान है। भाई लोग कैसी है जगह? वी आर ऑन द हानले 0 किलोमीटर। हानले मोनेस्ट्री इज देयर, हानले विलेज दैट साइड। सामने है देख, वो सामने है। और ये जो बोर्ड है अक्सर लोग नहीं पढ़ते हैं बाइकर्स। ये रोड जाता है उमलिंगला पास, जो सिविलाइजेशन के लिए नहीं है, तो प्लीज़ मत जाया करो। ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, तो हम भी नहीं जा रहे। बाकी यहाँ कोई पोस्ट है नहीं, तो आप जा सकते हो, पर आगे जाने का मतलब नहीं है, क्योंकि उसके बाद 2-2.5 किलोमीटर के बाद चाइना बॉर्डर है। कोई पोस्ट है नहीं, आप चाइना अंदर चले जाओगे तो बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है वहाँ पे। ओके गाइस, चले आगे। अतुल, कहाँ चलेंगे? मोनेस्ट्री ऊपर चलेंगे कि कहाँ विलेज में जाएंगे? चाइना नहीं जाना ना? हाँ, तो वहीं चलते। हाँ चलो, पहले गांव चलते फिर मोनेस्ट्री। चलो चलो। हेलो हानले, डिपार्टमेंट का क्या है भाभी? भाई पढ़ा लिखा नहीं हूँ ज़्यादा यार। डॉक्टर कोसा से बात करो इसके लिए ટેકનિકલી। વર્લ્ડ્સ હાઈએસ્ટ એસ્ટ્રોનોમી સેન્ટર અહીંયા છે। અહીંયાથી આખું સ્કાય, ગેલેક્સી, મૂન, સ્ટાર્સ એ બધાની મૂવમેન્ટ્સ ઓબ્ઝર્વ થાય છે। અને બેંગ્લોર છે कंट्रोल टोटली बेंगलुरु से हो रहा है। डॉक्टर कोसा जी कहना चाहते हैं कि वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट ये एस्ट्रोनॉमी सेंटर है, इससे ऊपर कोई नहीं। और वैसे भी हानले जो है वर्ल्ड का सबसे दूरबीन लगा हुआ है इधर। वर्ल्ड का सबसे क्लीनेस्ट स्काई है हानले का। इससे क्लीनेस्ट स्काई। एस्ट्रोलॉजी नहीं, एस्ट्रोलॉजी इज द एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी इज द डिफरेंट थिंग। એસ્ટ્રોનોમી એટલે તારાનું જે હોય ને સાયન્સ છે। અરે ત્યાં લખેલું છે જોયા? नो, इट्स नॉट अ स्पेस सेंटर। ले लो आगे देखो ना ना करो। क्या देख के आया अंदर तू? हाँ? તમારો કેમેરો સામે हाँ, હું તો તમારા